today we start 3-4 sentence answer, right? In previous lecture we discussed about the 1 sentence answer. Today we start 3-4 sentence answer, right? First is explain why holes are made in hanging banners and hoardings. मतलब आप जो बैनर्स होते हैं और होर्डिंग्स होते हैं, ठीक है, तो वो जब भी आप हैंग करते हो तो पीछे होल्स क्यों करते हो? जब भी हम कोई भी घर में बैनर्स या होर्डिंग्स, ठीक है, तो हैंग करते हैं उसमें पीछे होल्स क्यों होता है? कभी सोचा है? एयर क्या करती है? प्रेशर एग्जर्ट करती है। एयर में क्या होता है? प्रेशर होता है। जब एयर बहुत तेज चलती है, यदि उसमें बैनर्स या होर्डिंग्स, ठीक है, होर्डिंग का मीनिंग होता है वो तुम लोग वो घर पे हम रखते नहीं है लेटर बॉक्स की तरह, उसमें बहुत सारा सामान डाल के रखते हैं और पीछे वो लटका देते हैं, ठीक है, उसको होर्डिंग्स बोलते हैं। मतलब उसमें बहुत सारे पॉकेट्स होते हैं, उसमें हम घर में कोई लेटर आया है या फिर बाहर से कोई भी पेन है हम वहाँ रख देते हैं, तो उसको होर्डिंग्स बोलते हैं। तो वो क्या हो गया कि वो बैनर्स और होर्डिंग्स जो होते हैं, ठीक है, तो वो तुम उसके पीछे होल्स क्यों करते हो? ठीक है, उसके पीछे होल्स क्यों होता है? तो वो कह रहा है कि एयर क्या है? प्रेशर एक्सर्ट करती है। जब बहुत तेज एयर चलती है, उसकी स्पीड हाई होती है, तो यदि हम उसके पीछे होल नहीं करेंगे तो वो क्या हो जाएंगे? फ्लटर हो जाएंगे और टॉर्न हो जाएंगे। मतलब वो ऐसे फटाफट हिलेंगे, फट जाएंगे वो, ठीक है, उसमें से अंदर एयर पास नहीं होगी तो वो क्या हो जाएगा? फट जाएंगे वो, क्योंकि एयर क्या है? एयर तो उसको ऐसे ही उखाड़ के ले जाएगी, फटाफट उसको ऐसे उखाड़ के ले जाएगी, ठीक है। पर पीछे यदि होल होगा तो जो एयर होगी उसके पीछे से पास आउट हो जाएगी, उस होल से पास आउट हो जाएगी और जो हमारे ये होर्डिंग्स हैं और ये बैनर्स हैं फटने से बच जाते हैं, ठीक है। देख वही लिखा है, एयर एक्सर्ट प्रेशर, प्रेशर एक्सर्ट कर रही है, ड्यू टू दिस प्रेशर बैनर्स एंड होर्डिंग्स फ्लटर एंड टोन, मतलब हिले डुलेंगे, फ्लटर करेंगे और टोन फट जाएंगे, ठीक है। व्हेन विंड इज ब्लोइंग, जब हवा चलेगी तो ये क्या है? एयर के प्रेशर से फ्लटर करेंगे, हिलेंगे डुलेंगे और क्या हो जाएंगे? टोन हो जाएंगे, फट जाएंगे। बट हम क्या करेंगे इसके लिए? इफ होल्स आर मेड देन द विंड पासेस थ्रू द होल, यदि उसके पीछे होल कर दिया मैंने, मोस्ट ऑफ होल्स होते हैं जो हम अपने घर में बैनर्स हैंग करते हैं उसके पीछे हम होल करते हैं, जो होल्स होगा तो उसके पीछे से क्या हो जाएगी? एयर पास आउट हो जाएगी, तो वो फ्लटर नहीं करेंगे और टोन होने से बच जाते हैं, ठीक है, वो इतने फ्लटरिंग नहीं करते हैं। इफ होल्स आर मेड देन द विंड पासेस थ्रू द होल्स, जो विंड है, जो मेरी विंड है वो कहाँ से पास हो जाएगी? होल से पास हो जाएगी। देयर इज नो इफेक्ट ऑफ एयर प्रेशर ऑन देम, जिससे उन पे एयर का प्रेशर नहीं पड़ेगा, क्योंकि एयर क्या है? एयर प्रेशर एक्सर्ट कर रही है, प्रेशर आएगा तो वो क्या? हिलेंगे, फ्लटर करेंगे, टोन हो जाएंगे। पर होल्स होगा तो एयर क्या हो जाएगी? पीछे से पास आउट हो जाएगी, पास आउट होगी तो वहां पे उसके प्रेशर का कोई उनको फर्क ही नहीं पड़ेगा, उससे कोई इफेक्ट नहीं होगा उस प्रेशर का। इसलिए हमें हमेशा क्या करना चाहिए? जो भी हमें होर्डिंग्स है, जो भी हमारे बैनर्स है, उसके पीछे क्या करना चाहिए? होल्स करना चाहिए, ताकि जो एयर है, एयर में क्या होता है? प्रेशर एक्सर्ट होता है, प्रेशर लगाती है। जो भी एयर में प्रेशर, जो विंड की स्पीड हो तो क्या हो? एयर का प्रेशर पीछे इसके होल से निकल जाए, उसको अफेक्ट ना करे, जो मेरे बैनर्स है और होर्डिंग्स को उसको अफेक्ट ना करे, उसके पीछे होल से वो निकल जाए। इसलिए हमें हमेशा होल्स कर देना चाहिए। ओके, नाउ आवर नेक्स्ट क्वेश्चन इज, how will you help your neighbors in case cyclone approaches your village or town? वो कह रहा है कि आप अपने नेबर्स की कैसे हेल्प करोगे यदि वहां तक साइक्लोन के पहुंचने की चांसेस हो, तो आप अपने नेबर्स की कैसे हेल्प करोगे? यदि वहां पे उनको लगे कि वहां पे साइक्लोन आने वाला है तो आप अपने नेबर्स की कैसे हेल्प करोगे? ये क्वेश्चन है, ये इसका आंसर मैं आपको इसका सेंड कर दूंगी, मैं आपको समझा देती हूँ कि इसमें क्या क्या आना चाहिए। जब ऐसा हो तो उन जो नेबर्स हैं उनको बार बार रिमाइंड कराना चाहिए, किसके बारे में? साइक्लोन फोरकास्टिंग के बारे में बार बार बोलना चाहिए, क्योंकि जो टीवी में जो इन्फॉर्मेशन दी जा रही है, न्यूज़ दी जा रही है, उनको बार बार बतानी चाहिए कि ऐसा है, इसलिए तुम्हें ऐसा करना है, ताकि उनको वो इन्फॉर्मेशन क्या है? प्रॉपरली मिलती रहे। फिर उनका सामान शिफ्ट करने में उनकी हेल्प करनी चाहिए, ठीक है। यदि उन्होंने एक जगह से छोड़ के उनकी जो दूसरी
जगह उनको जाना पड़े तो उनकी क्या करनी चाहिए, हेल्प करनी चाहिए। फिर उनको समझाना चाहिए कि बिना नेसेसरी उनको बाहर नहीं निकलना चाहिए, ठीक है, उनको घर पे ही रहना चाहिए, विदाउट कोई ज़रूरत नहीं है उनको बाहर नहीं जाना है, ठीक है। तो फिर उनको बोलना चाहिए कि यदि उनको किसी इमरजेंसी नंबर्स की ज़रूरत है तो उनको वो प्रोवाइड करनी चाहिए, जैसे पुलिस के नंबर्स हैं, एम्बुलेंस के नंबर्स हैं, तो उनको वो इन्फॉर्मेशन देनी चाहिए, या उनको हो तो उनको उनके पास कोई ऐसी टेलीफोन सर्विस ना हो उनको वो प्रोवाइड करके वहाँ तक इन्फॉर्मेशन पहुँचा देनी चाहिए यदि वो किसी प्रॉब्लम में हो, ठीक है। ये क्या है, हमारी जिम्मेवारी बनती है कि यदि हमारे नेबर्स मुश्किल में है तो साइक्लोन के टाइम हमें उनकी क्या हेल्प करनी चाहिए, उनको साइक्लोन फोरकास्टिंग के बारे में पूरा इन्फॉर्मेशन देते रहना चाहिए, उनको जो भी न्यूज़ में इन्फॉर्मेशन आ रही है वो बताते रहना चाहिए, फिर उनको एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट होने में हेल्प करनी चाहिए, उनको इमरजेंसी नंबर्स प्रोवाइड करने चाहिए, उनको यदि फ़ोन चाहिए तो उनको फ़ोन से आगे इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर देनी चाहिए, फिर उसके बाद यदि उनको समझाना चाहिए बिना नेसेसरी उनको बाहर नहीं निकलना चाहिए। ये क्या है, जब भी कोई भी हमारा नेबर्स प्रॉब्लम में हो तब हमें ये प्रॉब्लम सॉर्ट आउट उसकी करनी चाहिए। क्लियर? तो ये क्वेश्चन मैंने यहाँ पे इसका आंसर नहीं लिखा है, ठीक है, इसके पॉइंट्स थे तो मैं आपको ये आंसर सेंड कर दूंगी। मैंने आपको समझा दी कि इसमें कौन कौन से पॉइंट्स आने चाहिए। ये नहीं कि आपको ये क्वेश्चन नहीं लिखना है, ये क्वेश्चन लिखना है, इसकी मैं साथ में ही इस क्वेश्चन के साथ में आपको इसका आंसर सेंड कर दूंगी। ओके, नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन इज, now third question is give information about destructive cyclone in India। जब हमारे इंडिया में ऐसी इंफॉर्मेशन बताओ जब इंडिया में साइक्लोन आया था इंडिया में साइक्लोन कब आया था, 1999 में आया था, 2 बार आया था, एक ही ईयर में एक ही मंथ में 2 टाइम्स साइक्लोन आया था जिसने बहुत डिस्ट्रक्शन करा था, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स हुई थी, कितने लोग तो बेघर हो गए थे, कईयों की जानें चली गई थी, ठीक है, कितने पैसों का नुकसान हुआ था, बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्शन हुआ था। ये कहाँ पे आया था, उड़ीसा में आया था। कब आया था देखो, इन इंडिया साइक्लोन हिट ओडिशा विद विंड स्पीड ऑफ 200 km/h ऑन अक्टूबर 1999। 18 अक्टूबर 1999 में ये उड़ीसा में आया था। इसकी जब विंड की स्पीड थी 200 km/h की स्पीड से आया था फर्स्ट टाइम, ठीक है। उसके बाद फिर 29 अक्टूबर को 29 अक्टूबर को सेम ईयर में सेकेंड साइक्लोन आ गया जिसकी स्पीड कितनी थी 260 km/h। मतलब एक ही मंथ में एक ही ईयर में 2 बार साइक्लोन आ गए तो उस जो ओडिशा है उसकी क्या हालत होगी, उसकी क्या कंडीशन होगी, राइट। फिर विंड स्पीड ऑफ 260 km/h हिट ओडिशा अगेन, उसने ओडिशा को फिर से हिट कर दिया। द साइक्लोन स्मैश्ड 45,000 houses making 7,000 people homeless। मतलब साइक्लोन स्मैश मतलब जो उस साइक्लोन ने स्मैश कर दिए 45,000 हाउसेस, जो 45,000 हाउसेस स्मैश दब गए, उसमें खत्म हो गए, स्मैश हो गए, और मेकिंग 7 लाख जो पीपल थे, 7 लाख पीपल थे होमलेस हो गए, बेघर हो गए थे, ठीक है, उनके पास अब घर ही नहीं था। और थाउजेंड ऑफ पीपल, कितने हजारों पीपल तो लॉस देयर लाइफ, उनकी जिंदगी उन्होंने खो दी थी, कितने हजारों पीपल्स थे। प्रॉपर्टीज वर्थ करोड़ ऑफ रुपीज वाज डिस्ट्रॉयड, जो प्रॉपर्टी थी वो करोड़ों रुपीस की जो प्रॉपर्टी थी वो डिस्ट्रॉय हो गई थी, किसकी वजह से, साइक्लोन की वजह से, क्योंकि एक ही ईयर में एक ही मंथ में 2 टाइम साइक्लोन आया था। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कहाँ पे आया था, उड़ीसा में आया था, अक्टूबर में आया था, एक 18 अक्टूबर को, एक 29 अक्टूबर को, ठीक है, 1999 में। क्लियर? अब वो कह रहे नेक्स्ट क्वेश्चन है, यू वांट टू बाय अ हाउस, वुड यू लाइक टू बाय अ हाउस हैविंग विंडो बट नॉट वेंटिलेटर, एक्सप्लेन योर आंसर। इसका आंसर भी मैं समझा देती हूँ, आपको मैं सेंड कर दूंगी। आपके वो कह रहे हैं कि ऐसा घर आप खरीदना चाहोगे जहाँ पे विंडो है पर वेंटिलेटर्स नहीं है, मतलब पंखे नहीं है, विंडो है सिर्फ, ऐसा खरीदना चाहोगे? नहीं, क्योंकि विंडो और वेंटिलेटर दोनों चाहिए। विंडो से क्या होता है, हमारी जो बाहर की हवा अंदर आती है, पर पंखे से क्या होता है, जो अंदर की गर्म हवा वो बाहर आती है, तो इससे क्या हो जाता है, एयर सर्कुलेशन नॉर्मल रहता है, ठीक है। क्योंकि एयर सर्कुलेशन के नॉर्मल रहने के लिए दोनों चाहिए, वेंटिलेटर भी चाहिए और विंडोज भी चाहिए, इसीलिए हमें वही हाउस परचेज करना चाहिए
जहाँ पे वेंटिलेटर्स भी और विंडोज भी हो।